नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपीएफ की, जो कि सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई स्टेनो की जो वैकेंसी आई थी उसके टाइपिंग और मेडिकल के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कैसे करना है सिंपल और सही तरीके से आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले अपने मोबाइल पर कोई क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है और सर्च करना है सीआरपीएफ रिक्वायरमेंट। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो पहली लिंक दिख रही होगी, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे नीचे की ओर आना है और यहाँ पर दिख रहा होगा ई एडमिट कार्ड, स्किल टेस्ट, शॉर्ट लिस्ट, टाइपिंग टेस्ट। आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको यूजर आईडी और पासवर्ड डालना होगा जो आपकी जब आपने रजिस्ट्रेशन कराया होगा और ईमेल आईडी पे आपका आया होगा, यहाँ पर वो फिल करना है। तो मैं फिल कर देता हूँ। देखिए मैंने फिल कर दिया पासवर्ड और यूजर आईडी। अब मैं लॉगिन के बटन पर क्लिक करूँगा। जब मैं लॉगिन के बटन पर क्लिक करूँगा तो देखिए प्रोफाइल खुल चुकी है और यहाँ पर दिख रहा होगा कॉल लेटर। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दिख रहा होगा क्लिक हेयर, तो आपको हेयर पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया है, जो मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा था। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो पीडीएफ खुल चुकी है। देखिए एडमिट कार्ड खुल चुका है और इसका चंदौली में है। ऐसे ही आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।